Hello class 11 students, this is your biology teacher Agrima Rawat. So we have been doing chapter number 4, Animal Kingdom. In the previous video we have talked about the basis of classification in the animal kingdom. Okay, now we are going to continue with our classifications, that how many classifications or you can say that in how many phylums the animal kingdom has been classified. Okay, so before moving forward in the class, the phylums, we should be knowing about this table. Okay, in this table it has been shown that how the organisms or the phylum has been classified on which basis. Okay, just see to this table. As you can see in this, the animal kingdom, all the animals are multicellular. This is the basic thing. Now they have been classified into two things on the basis of level of organization. First is cellular level and second is tissue, organ system. Everything is combinedly connected here. Okay, when you see in the animal kingdom, then only one phylum is there which is having cellular level of organization, means the organism that are having cells only in the aggregated form, that it means iska matlab ye hai ki cells jo hain wo bahut sari hain but ek sath ikhatta jo aa rakhi hain wo unhone koi tissue formation nahi kara hai, theek hai, wo alag alag cells ki tarah hi work kar rahi hain abhi bhi. तो इसे सेलुलर लेवल बोलेंगे और इसमें सिर्फ एक ही फाइलम आता है आपका, पॉडिफेरा. ओके, नाउ कमिंग टू द टिश्यू, ऑर्गन और ऑर्गन सिस्टम. ऑल द अदर फाइलम्स आर हैविंग टिश्यू, ऑर्गन और ऑर्गन सिस्टम लेवल. इन व्हेन यू विल टॉक अबाउट द फाइलम सेपरेटली, यू विल बी नोइंग दैट विच फाइलम इज़ हैविंग टिश्यू लेवल और ऑर्गन लेवल और ऑर्गन सिस्टम लेवल. ओके, नाउ ऑल दीज आर हैविंग दीज लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. नाउ कमिंग टू द सिमेट्री. So when you talk about symmetry, so there are two types of symmetry here, radial and bilateral. There were third one also, that was asymmetrical. So the porifera are coming in the asymmetrical, they are not having no symmetry. Theek hai, the porifera is not having any type of symmetry. So radial symmetry is shown by two of our phylum, that is Coelenterata and Ctenophora. Okay, Coelenterata and Ctenophora, these are the two phylums where you can see that radial symmetry. And all the other phylums, Platyhelminthes, Aeschylhelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata, and Chordata, all these are in the bilateral symmetry, they are having bilateral symmetry. Okay, but there is one thing in here, that echinodermata shows bilateral symmetry when it is having the larval stage. Ab echinodermata mein larval stage hoti hai jisme larva banta hai pehle, theek hai, directly adult nahi banta, beech mein ek stage aayegi aapki larval stage, theek hai. Larval stage jo hoti hai wo bilateral hoti hai. Wo kaisi hoti hai? बायलेटरल होती है. बट जब वो एडल्ट बन जाता है, जब वो बड़ा हो जाता है, एडल्ट बन जाता है, देन इट हैव रेडियल सिमेट्री. ओके, सो इकाइनोडर्मेटा इज हैविंग एन एक्सेप्शन इन दिस. ओके, ओके, नाउ कमिंग टू द बॉडी कैविटी और यू कैन से सिलोम. हमने इस बारे में बात करी थी, सिलोम क्या होता है. बॉडी कैविटी होती है जो आपकी प्रेजेंट होती है इन बिटवीन एंडोडर्म एंड मीजोडर्म. इफ इट इज हैव इट इज प्रॉपरली द कैविटी इज लाइंड बाय द मीजोडर्म, देन इट विल बी कॉल्ड एज सिलोमेट्स. इफ इट इज नॉट प्रॉपरली
covered by the cavity is there, but it is not properly lined by the mesoderm, then it is called a pseudocoelomate. And those who are not having any type of cavity, they are called as acoelomate. So in the acoelomate, we have only one phylum, that is Platyhelminthes. In the pseudocoelomate, we have Aeschylomanthes, and in the coelomates, we have all these phylums. Okay, so this was how the classification has been done. Now we will move forward to the phylums. So, okay, moving forward, the first phylum that we are going to talk about is Porifera. It is a primitive, you can say the primitive, or you can say that oldest phylum that has been found from the earliest time in the animal kingdom. Okay, that's why they are not that much of developed. क्योंकि ये बहुत पहले से अर्थ पे हैं, सबसे पहले एनिमल किंगडम में ये सबसे पहले आए हैं, तो हम ये मान सकते हैं कि इनका डेवलपमेंट उतना अच्छा नहीं है जितना और एनिमल किंगडम के ऑर्गेनिजम्स का होगा. ओके, सो मेनली दे आर नोन एज स्पॉन्जेस. एज यू कैन सी द पिक्चर ऑफ देम, कैन यू सी इट? दे आर हैविंग सम पोर लाइक स्ट्रक्चर ऑन देम, पोर जैसे इनकी बॉडी में. These resemble to sponges. जैसे आपने sponges देखे होंगे, उनमें भी कुछ इस तरह के छोटे छोटे छेद बने होते हैं, तो वो sponges की तरह दिखते हैं. इसलिए इन्हें हम क्या कहते हैं, इनको sponges के नाम से भी जाना जाता है. ओके, दे आर मोस्टली मेराइन, ज़्यादातर मेराइन ही होते हैं, अन एसिमेट्रिकल. वी हैव टॉक्ड अबाउट इन प्रीवियसली अबाउट इट, एंड दे आर प्रीमिटिव. I have told about it, and multicellular. All the animals are multicellular, so not a very important point. And they are having cellular level of organization. We have talked about it also. Sponges have a water transport or canal system in them. So sponges mein ek water canal system hota hai. Ab water canal system kya hota hai, wo samjhati hu main aapko. Inki body mein chote chote chhed dikhai de rahe. These pores are called as ostia. ये जो छोटे छोटे छेद हैं इन्हें बोलते हैं ostia. ठीक है, क्या कहते हैं? ostia बोलते हैं. Okay? Then in between the cavity is there. यहाँ पे बीच में cavity present है. ये proper सिलोम वाली cavity नहीं है, but cavity है, बीच में खाली जगह है. ठीक है, tunnel जैसा एक. इस टनल को बोलते हैं स्पॉन्जोसील. वन मिनट, स्पॉन्जोसील. ठीक है, सील आपको वर्ड आ रहा है सिलोम वाला ना, तो कैविटी है एक तरह से. स्पॉन्जेस में जो सिलोम है, जो कैविटी है, उसे हम बोल रहे हैं. ओके, एंड देर इज़ एन ओपनिंग हेयर, यू कैन सी एन ओपनिंग हेयर दैट इज कॉल्ड एज ऑस्क्यूलम. ओके, एंड इफ वी सी इट हेयर, अब ये भी तो किसी सेल से बना होगा ना, ये बीच में तो खाली जगह है. अब ये बीच में खाली तो जगह है, जैसे इधर देख लीजिए आप इसे, बट साइड में तो सेल से बना होगा ना, तो जो साइड में जो सेल्स हैं, एक और बार इसे बनाती हूँ अच्छी तरह से. जैसी ऐसी बॉडी है इसकी, है ना, ऊपर एक पोर है, तो यहाँ पे आपका ये तो आपकी सेल से बना होगा ना, यहाँ पे बीच में सिलोम है, ये आपका स्पॉन्जोसिलोम हो गया, स्पॉन्जोसील सॉरी. ठीक है, यहाँ पे आपकी सेल्स प्रेजेंट होंगी. यहाँ पे सेल्स कैसी प्रेजेंट होती हैं, इसको थोड़ा सा बड़ा बनाना पड़ेगा हमें. वन मिनट है. ओके, इसे थोड़ा सा बड़ा बनाते हैं हम. कुछ इस तरह की बॉडी है. ठीक है, तो यहाँ पे जो सेल्स होंगी इसकी, उसको बोलते हैं हम कोनियोसाइट्स. ठीक है, या फिर कॉलर सेल्स बोलते हैं इसे. कोनियोसाइट्स कुछ इस तरह की होती हैं आपकी. वन मिनट,
कुछ इस तरह की सेल्स होती हैं और इनमें एक फ्लैजुला टाइप ऑफ या सीलिया टाइप ऑफ प्रेजेंट होता है, ठीक है, इस तरह से आपकी प्रेजेंट होंगी या सीलिया प्रेजेंट होगा, ठीक है, इस तरीके से ये पूरा लाइंड होगा, मतलब स्पॉन्जोसील पूरा लाइंड है बाय द कोनोसाइट सेल्स, कोनोसाइट, साइट वर्ड हमेशा सेल के लिए आता है, ठीक है, तो कोनोसाइट से होती है या फिर इसको कॉलर सेल से नाम से भी जाना जाता है, कॉलर सेल्स, ओके, सो इस तरह से कुछ प्रेजेंट होता है ये। और होता क्या है यहाँ पे, जो छोटे छोटे पोर्स प्रेजेंट हैं, छोटे छोटे छेद जो प्रेजेंट हैं, इनसे पानी अंदर आता है, ये स्पॉन्जेस मैराइन है, पानी के अंदर रहते हैं, तो पानी इसमें इन पोर्स से अंदर आता है, स्पॉन्जोसील में पहुँचता है, ठीक है। अब स्पॉन्जोसील में ये जो आपके सीलियास प्रेजेंट है ना, यहाँ सीलिया प्रेजेंट है, ये इसमें से जो पानी में से खाना जो होगा उसे रोक लेंगे, उसे रोक लेंगे, एंड जो नॉर्मल पानी होगा वो ऑस्क्यूलम के थ्रू बाहर निकल जाएगा, ठीक है। ऑस्ट्रिया से अंदर घुसा, स्पॉन्जोसील में पहुंचा, सीलिया ने उसे हिला हिला के उसमें से पानी से खाना अलग कर लिया और आपका ऑस्क्यूलम से इसको बाहर निकाल दिया, ठीक है। तो एक कुछ इस तरह से होता है। और भी खाना लेने के अलावा इनका और भी काम है कि इसी वाटर कैनाल, तभी से इसको वाटर कैनाल सिस्टम कहा कि वाटर एक कैनाल में जा रही है, जो बीच वाला सिलोम है इसे कैनाल भी कह सकते हैं, तो वाटर कैनाल सिस्टम भी कह रहे हैं इसे इसी वजह से, ठीक है। अब इसमें सिर्फ खाना लेने का काम नहीं करेगा, इसके अलावा ये काम करता है वेस्ट को भी निकालने का, खाना इकट्ठा किया है तो उसमें से वेस्ट भी तो जनरेट होगा, वो वेस्ट भी इस वाटर के साथ बाहर निकल जाता है ऑस्क्यूलम के थ्रू, ठीक है। एंड दे ऑल्सो नीड सम ऑक्सीजन, ठीक है, वो ऑक्सीजन भी इसी ऑस्ट्रिया के थ्रू अंदर आती है एंड यहाँ अंदर आके फिर नॉर्मल वाटर बाहर निकल जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से ये काम करते हैं। तो चलिए इसे देख लेते हैं ऊपर, मैंने ये बना दिया, मैं इसको रब कर देती हूँ, ओके, सो समथिंग लाइक दिस इज़ हैपनिंग हियर, ओके, चलिए इसे देखते हैं। सो स्पॉन्जेस हैव अ वाटर कैनाल ट्रांसपोर्ट और सॉरी वाटर ट्रांसपोर्ट और कैनाल सिस्टम, ठीक है, कैनाल सिस्टम ध्यान रखना है इसमें, तो आपको ये स्पॉन्जेस में कैनाल सिस्टम देखने को मिलता है। वाटर एंटर्स थ्रू द माइन्यूट पोर्स ऑस्ट्रिया, आई हैव टोल्ड यू, ठीक है, फ्रॉम द बॉडी वॉल्स इनटू द सेंट्रल कैविटी कॉल्ड स्पॉन्जोसील, बताया था मैंने ये स्पॉन्जोसील होता है ये, ओके, एंड फ्रॉम वेयर इट गोज आउट थ्रू द ऑस्क्यूलम, तो ऑस्क्यूलम से बाहर निकल जाता है। दिस पाथवे ऑफ वाटर ट्रांसपोर्ट इज हेल्पफुल इन वाटर गैदरिंग, तो मतलब एडवांटेजेस क्या क्या है इस वाटर कैनाल सिस्टम की, खाना इकट्ठा करना, देन रेस्पिरेटरी एक्सचेंज, जो रेस्पिरेशन का एक्सचेंज होगा मतलब ऑक्सीजन लेना, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालना, और रिमूवल ऑफ द वेस्ट, वेस्ट को भी बाहर निकालने का काम करती है, ठीक है। कोनोसाइट्स, आई टोल्ड यू अबाउट इट, कोनोसाइट और कॉलर सेल्स लाइन द स्पॉन्जोसील एंड द कैनाल, तो ये पूरा आपका यहाँ पे सेल से बना होगा, ये सेल्स का नाम क्या है, स्पॉन्जोसील, ठीक है, सॉरी स्पॉन्जोसील नहीं, कोनोसाइट, ओके, और कॉलर सेल्स, ठीक है, इतनी बात समझ आई। नाउ कमिंग टू द डाइजेशन, डाइजेशन कैसे होगा, खाना तो आ गया, अब खाना डाइजेस्ट कैसे होगा, इंट्रासेलुलर होगा, इंट्रासेलुलर का मतलब जो सेल्स हैं, जैसे जो आपकी कोनोसाइट सेल्स हैं उनके अंदर डाइजेशन होगा, सेल्स के अंदर, इसको बोलेंगे इंट्रासेलुलर, जब सेल के अंदर आपका डाइजेशन होता है तो उसे हम बोलते हैं इंट्रासेलुलर, ठीक है। दूसरा टाइप होता है आपका एक्स्ट्रासेलुलर, मतलब सेल्स के बीच में जो जगह आपकी बनती है, जैसे ये सेल्स हैं आपकी, सेल्स के बीच में अगर जगह है उसमें अगर डाइजेशन हो रहा है, जैसे हमारा स्टमक होता है, ठीक है, हमारा स्टमक एक एक्स्ट्रासेलुलर डाइजेशन शो करता है, तो ऐसे उसको एक्स्ट्रासेलुलर बोलते हैं, ठीक है, एक्स्ट्रासेलुलर डाइजेशन। बट अब इनमें क्या देखने को मिलता है हमें कि सेल्स के अंदर डाइजेशन होगा, तो इसलिए इंट्रासेलुलर डाइजेशन हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। उसके अलावा देयर बॉडी इज सपोर्टेड बाय द स्केलेटन मेड ऑफ स्पाइक्यूल्स एंड स्पॉन्जिन फाइबर, तो इनकी बॉडी में कुछ प्रोटेक्शन के लिए भी तो चाहिए होगा, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं ये, तो अपने आप को बचाएंगे कैसे, तो बचाने के लिए इनकी बॉडी में एक स्केलेटन लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है, जो कि स्पाइक्यूल्स, जिन्हें हम बोल जो बना होता है स्पाइक्यूल से, हमारा तो जो स्केलेटन सिस्टम है बोन से बना होता है, बट इनका स्पाइक्यूल से बना होता है, या फिर स्पॉन्जिन फाइबर कहते हैं हमें, ठीक है। तो इनका स्केलेटन सिस्टम किससे बना है, स्पाइक्यूल्स और स्पॉन्जिन फाइबर्स,
अच्छा, इनमें जो है सेक्सेस जो सेपरेट नहीं होते, मेल और फीमेल गैमिट एक ही बॉडी में बनेंगे, ऐसा नहीं है कि मेल बॉडी अलग होगी फीमेल बॉडी अलग होगी। तो ऐसे केस को हम बोलते हैं हर्माफ्रोडाइट, जहाँ पे हमें एक ही बॉडी के अंदर, एक ही ऑर्गेनिज्म के अंदर दोनों सेक्सेस मिल जाएं, मेल और फीमेल दोनों गैमिट जहाँ पे प्रोड्यूस हो रहे हों। ठीक है, तो ऐसे है, उसको क्या कहते हैं, हर्माफ्रोडाइट, ये टर्म याद रख लेना। तो लिखा भी है इन्होंने, एग्स एंड स्पर्म्स आर प्रोड्यूस्ड बाय द सेम इंडिविजुअल, एक ही इंडिविजुअल से आपका स्पर्म और एग प्रोड्यूस होते हैं। ओके, स्पॉन्जेस रिप्रोड्यूसेस बाय, दे ऑल्सो रिप्रोड्यूस एसेक्सुअली बाय फ्रेगमेंटेशन। फ्रेगमेंटेशन मतलब छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाते हैं, नए नए ऑर्गेनिज्म बना देते हैं। सेक्सुअली में फॉर्मेशन ऑफ गैमीट्स होता है, जैसे बता दिया एग और स्पर्म प्रोड्यूस होते हैं। फर्टिलाइजेशन कहाँ पे होगी, अंदर होगी या बाहर होगी, इंटरनल होती है। जो गैमीट्स का दोनों एग और स्पर्म, क्योंकि एक ही बॉडी में प्रोड्यूस हो रहे हैं, तो बॉडी के अंदर ही उनका फर्टिलाइजेशन भी होता है। और डेवलपमेंट जो होता है वो इनडायरेक्ट होता है। इनडायरेक्ट होने का क्या मतलब है, अगर फर्टिलाइजेशन के बाद जो जायगोट बन रहा है, जायगोट से डायरेक्टली आपका आपका एम्ब्रियो बनने के बाद सीधा एडल्ट बने, तो उसे बोलते हैं डायरेक्ट। अगर जायगोट बनने के बाद पहले बीच में होती है एक लार्वल स्टेज, लार्वा बने उसके बाद एडल्ट बने, तो इसको बोलते हैं इनडायरेक्ट। ठीक है, तो बीच में लार्वल स्टेज आती है इनमें पोरीफेराज में, और ये जो लार्वा होते हैं ये अपने पेरेंट्स से अलग होते हैं, मतलब तो देखने में आपको डिफरेंट लगेंगे थोड़े से। ठीक है, बात समझ आ गई है। तो दिस वॉज अबाउट द पॉरीफेरा, इसके एग्जाम्पल्स वगैरह भी हम देखेंगे, एग्जाम्पल्स देखते हैं इसके। एग्जाम्पल्स आर साइकॉन, जिसको स्काइफा भी बोलते हैं, स्पॉन्जिला, नाम याद करने में थोड़े से इजी रहेंगे, स्पॉन्जिला तो आपको बड़े आराम से याद हो जाएगा कि स्पॉन्जेस बोलते हैं स्पॉन्जिला। ये फ्रेश वाटर स्पॉन्ज है, मतलब साफ पानी में, रिवर्स वगैरह में आपको देखने को मिलता है। फिर है यू स्पॉन्जिया, जिसको बाथ स्पॉन्ज भी कहते हैं, जैसे हमारा बाथिंग के लिए जो स्पॉन्ज हम यूज़ करते हैं ना, हमारे यहाँ तो ज़्यादातर यूज़ नहीं होता, बाहर की कंट्रीज़ में यूज़ होते हैं, तो उसमें आपको इस तरह का स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। ठीक है, तो दिस वाज ऑल अबाउट द पॉरीफेरा। नाउ कमिंग टू द सेकेंड फाइलम, दैट इज सीलेंट्रेट। ओके, सो दिस इज सीलेंट्रेट, सीलेंट्रेटा और निडेरिया ऑल्सो, इसमें सी आपका साइलेंट है। ठीक है, तो निडेरिया या सीलेंट्रेटा, दिस इज़ अ वेरी यूनिक टाइप ऑफ फाइलम। यहाँ पे हमें कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग ऑर्गेनिज्म देखने को मिलेंगे। ज़्यादातर ये एक्वाटिक होते हैं, पानी में रहते हैं, इनमें से ज़्यादातर मैराइन होते हैं, मतलब समुद्र में देखने को मिलते हैं, खारे पानी में देखने को मिलते हैं, सॉल्टी वाटर में। ठीक है, कुछ आपके नॉर्मल वाटर में भी रहते होंगे। कुछ सेसाइल होते हैं, सेसाइल का मतलब होता है इमोबाइल, मतलब एक ही जगह पर टिके रहते हैं, और कुछ फ्री लिविंग भी होते हैं। ठीक है, दोनों तरह के देखने को मिलेंगे। अच्छा, ये रेडियली सिमेट्रिकल होते हैं। ये कैसे होते हैं, रेडियली सिमेट्रिकल, हमने बात भी करी थी यहाँ पे जब हमने टेबल पढ़ रहे थे वो, तो रेडियल सिमेट्री में आपको सिलेंट्रेट्स आ रहे थे। ठीक है, अच्छा ये निडेरिया नाम कहाँ से आया, अब इसको दो नामों से जान रहे हैं, जो इसका निडेरिया नाम है वो कहाँ से आया है तो वो देखते हैं। इसका निडेरिया नाम इसमें प्रेजेंट कुछ सेल्स की वजह से आया, जिसे बोलते हैं हम नीडोब्लास्ट या नीडोसाइट। ये आप नीडोब्लास्ट का डायग्राम देख रहे हैं। ठीक है, अभी मैं इसके बारे में आपको समझाऊंगी, अभी आगे जब मैं आपको इसको प्रॉपर स्ट्रक्चर दिखाऊंगी, तो मैं इसके स्ट्रक्चर के बारे में बात करती हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं, आपको दो पिक्चर्स दिखाई दे रही हैं, मैं इन दोनों पिक्चर्स को सेपरेट कर लेती हूँ। यहाँ पे हमें दो तरह के सीलेंट्रेट्स देखने को मिलते हैं शेप्स के अकॉर्डिंगली। इसको बोलते हैं मेड्यूसा, इस शेप को बोलते हैं मेड्यूसा शेप, और इस शेप को बोलते हैं पॉलिप शेप। अब मेड्यूसा और पॉलिप शेप में क्या अंतर है, मेड्यूसा और पॉलिप शेप में ये अंतर है, मेड्यूसा जो है अम्ब्रेला शेप है, देख रहे हो आप, ऐसा कुछ शेप है ऐसे, और नीचे इसके ये
आपको दिख रहे हैं हैंड लाइक स्ट्रक्चर, ये टेंटिकल्स होते हैं, क्या कहते हैं इन्हें, टेंटिकल्स दिख रहे हैं। तो ये डाउन साइड पे होता है इनका, जो टेंटिकल्स होते हैं वो नीचे की तरफ होते हैं, अम्ब्रेला शेप होती है इनकी, ठीक है, बस अम्ब्रेला शेप से याद रख लोगे तो हो जाएगा। और ये पॉलिप्स, पॉलिप्स सिलेंड्रिकल शेप के होते हैं, सिलेंडर शेप के होते हैं, और इनके टेंटिकल्स कहाँ होते हैं, ऊपर की तरफ होते हैं इनकी बॉडी में, ठीक है, इतनी बात समझ आ रही है। दूसरी डिफरेंस, एक तो डिफरेंस ये हो गया, मेड्यूसा जो है आपका वो अम्ब्रेला शेप का है, पॉलिप जो है आपका सिलेंड्रिकल शेप का है। मेड्यूसा आपका फ्री लिविंग होते हैं, ये घूम सकते हैं एक से दूसरी जगह पे, फ्री लिविंग है या फ्री स्विमिंग, ठीक है, फ्री स्विमिंग है। और ये कैसे होते हैं, ससाइल होते हैं, ससाइल मैंने आपको बता दिया था, इमोबाइल मतलब एक ही जगह पे टिके रहते हैं, ठीक है, बात समझ आई। दो डिफरेंसेस देख लिए, एक तो शेप के अकॉर्डिंगली, एक तो मूवमेंट के अकॉर्डिंगली, ठीक है। अच्छा, इसमें टेंटिकल्स जो आपके मेड्यूसा होते हैं उसमें टेंटिकल्स नीचे की तरफ होते हैं, और इसमें आपको पॉलिप में टेंटिकल्स ऊपर की तरफ देखने को मिलेंगे, ठीक है, बात समझ आई इतनी। अब एग्जांपल्स की बात करें तो एग्जांपल्स में यहाँ पे ये क्या है, ये आपको स्ट्रक्चर कुछ देखा हुआ लग रहा है, डिस्कवरी वगैरह देखा होगा तो शायद आपको पता होगा, इसको बोलते हैं हम जेली फिश, क्या बोलते हैं इसे, जेली फिश, ठीक है, जेली फिश है। एंड ये होते हैं हाइड्रास, ये जो पॉलिप में है वो हाइड्रा है, ठीक है, तो आपको आई थिंक ये तो समझ आ गया होगा इसका डिफरेंस, ठीक है। अच्छा, अब दूसरी चीज़ इसमें समझते हैं हम, दूसरी चीज़ हम समझेंगे इसमें कि जो इसमें अभी हम बात कर रहे थे, मैं इसको ड्रॉप कर देती हूँ ज़रा, इसमें हमें और भी चीज़ें समझनी है, क्योंकि तो हम इसमें बात कर रहे थे कि नीडोब्लास्ट, नीडोब्लास्ट या नीडोसाइट्स होते हैं कुछ, ठीक है, ये टेंटिकल्स हैं नीचे, टेंटिकल्स जैसे हाथ के स्ट्रक्चर की तरह काम करते हैं, इन टेंटिकल्स पे, इन टेंटिकल्स पे, टेंटिकल मैंने बनाया, इस पे आपके नीडोब्लास्ट प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, और इन नीडोब्लास्ट में आपके स्टिंग जैसी चीज़ें होती हैं, स्टिंग कैप्सूल्स होते हैं, ठीक है, ये तो है नीडोब्लास्ट, सी इसमें साइलेंट है, नीडोब्लास्ट है ये, ठीक है, इसके अंदर स्टिंगिंग कैप्सूल्स प्रेजेंट होंगे, जो कि स्टिंग है, जिसमें कांटा जैसा है, ठीक है, इसको बोलते हैं स्टिंगिंग, जो आपके कैप्सूल है उसको बोलते हैं निमेटोसाइट, ठीक है, क्या बोलते हैं, निमेटोसाइट, ठीक है। तो टेंटिकल्स में क्या प्रेजेंट है, नीडोब्लास्ट प्रेजेंट है, नीडोब्लास्ट के अंदर निमेटोसाइट प्रेजेंट है, जो कि स्टिंगिंग कैप्सूल्स हैं, जो कि स्टिंग करते हैं, काटते हैं। जेलीफिश जहाँ पे प्रेजेंट है पानी में, अगर आप वहाँ पे रहोगे तो जेलीफिश आपको काटने लगेगी, ठीक है, एक तरह से चुभाने लगेगी, जैसे सुइयाँ होती है ना, नीडल चुभाता है कोई, जैसे वैसा आपको चुभने लगेगा, ठीक है, तो वो पॉइजन होता है इसके अंदर, जो निमेटोसाइट हैं इनके अंदर पॉइजन्स भरे हुए हैं, ठीक है, तो इतनी ध्यान चीज़ ध्यान रखना, टेंटिकल के अंदर नीडोब्लास्ट प्रेजेंट है, नीडोब्लास्ट के अंदर आपके निमेटोसाइट है, निमेटोसाइट में आपका क्या भरा होता है, पॉइजन भरा होता है, जो कि आपके लिए अपने आप को ये डिफेंस करने के लिए, बचाने के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है, तो एक तो बचाने के लिए, डिफेंस के लिए काम हो गया इनका, कि अपने आप को बचाएंगे, कोई इनको मारने आ रहा है, कोई इनको जैसे कोई ह्यूमन ही पहुंच गया वहाँ पे इनको पकड़ने के लिए, तो तब ये यूज़ करेंगे। दूसरा, ये अपने अपने प्रे को पकड़ने के लिए, मतलब अपने शिकार को पकड़ने के लिए भी इसे यूज़ करते हैं, ठीक है। और एंकरेज, एंकरेज मतलब किसी जगह पे टिकने के लिए, पकड़ने के लिए, जैसे किसी पत्थर पे इसे रुकना है तो उस पत्थर में पकड़ेगी कैसे उसे, टेंटिकल्स या नीडोब्लास्ट की हेल्प से, ठीक है। ये आपका मिटा देते हैं यहाँ से, ओके, सो इसे पढ़ भी लेते हैं एक बार। तो नीडोब्लास्ट जो हैं आपके, दे आर कंटेनिंग स्टिंगिंग कैप्सूल्स और निमेटोसाइट्स विच आर प्रेजेंट ऑन द टेंटिकल्स और इन द बॉडी, ठीक है। निमेटोब्लास्ट का क्या यूज़ होता है, एंकरेज, डिफेंस एंड कैप्चर ऑफ प्रे, ठीक है, क्लियर हो गई।
अच्छा, इसके अलावा हमने ये चीज़ पढ़ी कि इनके दो टाइप्स होते हैं, बॉडी फॉर्म्स दो तरह के हमने देखने को मिलते हैं, पॉलिप और मेड्यूसा। जो पॉलिप है वो सेसाइल होता है और सिलेंड्रिकल होता है, और इसका एग्जांपल है हाइड्रा और एडेम्सिया, ठीक है। जबकि जो मेड्यूसा है उस वो होता है एम्ब्रेला शेप का और फ्री लिविंग होता है। इसमें ऑरेलिया या फिर जेलीफिश इसका कॉमन नेम है, ऑरेलिया इसका साइंटिफिक नेम है, ठीक है। इतनी बात समझ आई। अच्छा, हम आगे इसमें और चीज़ें हम पढ़ते हैं। इनमें आपको टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिलेगी। जैसे कि मैंने आपको बता दिया था, सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन सिर्फ आपको पॉरीफेरा में देखने को मिलेगी, उससे आगे आपको या तो टिश्यू लेवल या फिर ऑर्गन या ऑर्गन सिस्टम लेवल देखने को मिलेगा। तो सीलेंट्रेटा में आपको टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिलेगा, एंड दे आर डिप्लोब्लास्टिक। ये डिप्लोब्लास्टिक होते हैं, दैट्स मीन दे आर हैविंग ओनली टू लेयर्स, एक्टोडर्म एंड एंडोडर्म, और बीच में मीजोग्लिया होती है। मीजोडर्म नहीं होती, मीजोग्लिया होती है, ठीक है। इसलिए इसे डिप्लोब्लास्टिक बोलते हैं। तो प्रॉपर मिडल लेयर नहीं है इसमें, ठीक है। अच्छा, इनका जो होता है वो एक बीच में आपको गैस्ट्रोवास्कुलर कैविटी होती है, जिसमें एक सिंगल ओपनिंग होती है, जिसे हम बोलते हैं हाइपोस्टोम, ठीक है, या फिर इसे माउथ भी कह सकते हैं हम एक तरह से। तो इसमें देखते हैं हम ज़रा, जैसे ये आपका हाइड्रा है, यहाँ पे क्या होगा, इसका हाइपोस्टोम होगा। हाइपो, मैं आपको नीचे लिख देती हूँ इसे, हाइपोस्टोम, ठीक है। ये माउथ की तरह काम करेगा, और यहाँ पे गैस्ट्रोवास्कुलर, बीच में आपका गैस्ट्रोवास्कुलर कैविटी प्रेजेंट होगी, जिसमें आपका खाना डाइजेस्ट होगा, ठीक है। अच्छा, इनमें डाइजेशन दो तरह का हो सकता है, इनमें डाइजेशन दो तरह का देखने को मिलता है, एक्स्ट्रा सेलुलर एंड इंट्रा सेलुलर। एक्स्ट्रा सेलुलर मैंने आपको बताया था सेल्स के बीच में, जैसे ये सेल्स हैं, उन्होंने एक स्ट्रक्चर बना लिया, इन सेल्स के बीच में जो जगह बनी है उसमें अगर आपका डाइजेशन हो रहा है तो उसे एक्स्ट्रा सेलुलर बोलेंगे। तो कुछ जो आपके सिलेंट्रेटाज हैं उनमें एक्स्ट्रा सेलुलर देखने को मिलता है डाइजेशन, और कुछ में इंट्रा सेलुलर, मतलब सेल के अंदर होगा डाइजेशन, तो उसे बोलेंगे इंट्रा सेलुलर, ठीक है। अच्छा, कुछ होते हैं निडेरियाज, जिन्हें हम बोलते हैं कोरल्स। कोरल्स आपको शायद पता भी होगा, जब आपने सी, अंडर सी आपने लाइफ देखी होगी, तो उसमें बहुत ही सुंदर एक लाइफ होती है, जिसमें रॉक्स के ऊपर आपके रॉक लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं। वो जिसमें आपका स्ट्रक्चर कैसा होता है, जैसे कि कैसे कह रहे हैं आपको, छेद छेद से बने होते हैं, उसमें रॉक लाइक स्ट्रक्चर है, उसके ऊपर आपके बहुत सारे आपको प्लांट्स वगैरह देखने को मिलते हैं, एनिमल्स भी वहाँ पे रहते हैं, ठीक है। ये ज़्यादातर आपको समुद्र में देखने को मिलता है, तो वो उन्हें कोरल्स कहते हैं। जो ये रॉक लाइक स्ट्रक्चर है, इन्हें क्या कहते हैं हम, कोरल। इनका ये स्केलेटन होता है, वैसे एक्चुअल में वो ऑर्गेनिजम्स हैं, वो रॉक नहीं है, बस वो रॉक जैसे दिखाई देते हैं आपको। तो इनका स्केलेटन बना होता है कैल्शियम कार्बोनेट से, तो तभी ये इतने ज़्यादा हार्ड जैसे आपको रॉक लाइक स्ट्रक्चर दिखाई देते हैं। बात समझ आई। तो कोरल्स में आपको स्केलेटन देखने को मिलता है, जिसको जिस स्केलेटन को हम बोलते हैं कैल्शियम, सॉरी, जिस जो स्केलेटन आपको कैल्शियम कार्बोनेट से बना होता है, ठीक है। इतनी बात समझ आई होगी आपको। नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट थिंग, कुछ निडेरियंस होते हैं या सीलेंट्रेट्स, आप दोनों नाम से जान सकते हैं इसे, जिसमें कि आपको दोनों ही आपके पॉलिप और मेड्यूसा दोनों स्टेजेस देखने को मिलती है एक ही ऑर्गेनिज्म में, ठीक है। ऐसे ऑर्गेनिज्म्स को हम बोलते हैं ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन एग्जिबिट कर रहे हैं, कि हमने ये प्लांट वाले में भी देखा था ना, कि उसमें स्पोरोफाइट और गैमेटोफाइट दोनों स्टेजेस हो रही थी, तो उसे उस लाइफ साइकिल को हम ऑल्टरेशन ऑफ जनरेशन कह रहे थे। इसके लिए यहाँ पे हमने पर्टिकुलर टर्म दिया है मेटाजेनेसिस, जहाँ पे आपके पॉलिप और मेड्यूसा दोनों स्टेजेस देखने को मिलेगी जिन ऑर्गेनिजम्स में, उनको हम बोलेंगे आपका कि वो शो कर रहे हैं मेटाजेनेसिस, ठीक है। तो कुछ आपके ऑर्गेनिजम्स हैं, जैसे कि वो पॉलिप से मेड्यूसा प्रोड्यूस कर देते हैं एसेक्सुअली, अगर एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस कर रहे हैं तो पॉलिप फॉर्म से मेड्यूसा फॉर्म में वो शो कर देंगे, ठीक है। मतलब सिलेंड्रिकल फॉर्म से अम्ब्रेला फॉर्म में पहुंच जाएंगे, और अगर वो सेक्सुअली रिप्रोड्यूस कर रहे हैं, ठीक है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रहा है, तो मेड्यूसा से पॉलिप फॉर्म प्रोड्यूस कर लेते हैं। तो इसका एग्जाम्पल है, जिसमें आपको मेटाजेनेसिस देखने को मिलता है सिलेंट्रेटा में, उसका एग्जाम्पल है आपका ओबेलिया, ठीक है। सो ये कुछ आपके मेन करेक्टरिस्टिक्स थे सीलेंट्रेटास में, ठीक है। अब हम देखेंगे कुछ एग्जांपल्स इसके, फाइसेलिया या पोर्तुगीज़ मैन ऑफ वॉर भी कहते हैं इसे। इनके ये जो नेम्स हैं इन्हें याद कर लेना, ये नीट वगैरह में भी आपसे पूछे जा सकते हैं,
ठीक है, फाइसेलिया आपका हो गया, एक पोर्तुगीज मैन ऑफ वॉर कहते हैं इसे, एडेमसिया मैंने आपको बताया था, एडेमसिया आपका किस में आता है, आपका पॉलिप उसमें आता है, पॉलिप फॉर्म में आता है, जिसे हम सी एनिमॉन भी कहते हैं। फिर है पिनेटुला, इसे सी पेन भी कहते हैं, सी पेन की तरह, पेन की तरह दिखाई देता है इसलिए। एंड जॉर्जोनिया, इसे सी फैन, फैन की शेप का दिखाई देता है इसलिए इसे सी फैन कहा जाता है। फिर है मिएंड्रिना, इसे ब्रेन कोरल भी कहता है, ब्रेन की शेप में कोरल है, ठीक है, तो इसे मिएंड्रिना या फिर ब्रेन कोरल के नाम से भी जाना जाता है। ओके, आई होप यू हैव अंडरस्टूड दीज टू फाइलम्स। इन द नेक्स्ट वीडियो वी विल टॉक अबाउट द अदर फाइलम्स ऑल्सो। ओके, थैंक यू।